बता दें कि आसमानी बिजली अक्सर बारिश वाले मौसम में गिरती है। अगर तेज बारिश हो रही है तो संभव होता है कि बिजली गिरेगी। ये बिजली इतनी ज्यादा खतरनाक होती है कि जिस इंसान पर गिरती है उसे पलक झपकाने का भी मौका नहीं मिलता है। इंसान छोड़िए, अगर ये किसी हरे पेड़ पर गिर जाती है तो उसमें भी आग लग जाती है और वह जल्द सूख जाता है। बता दें कि कृत्रिम विधि द्वारा बनाई गई बिजली जो घरों में आती है वो 120 वोल्ट की होती है, जबकि आसमान से गिरने वाली बिजली में 10 करोड़ वोल्ट करंट होता है, जिस कारण ये सबसे खतरनाक होती है। इतना ही नहीं, आसमान से गिरती हुई बिजली की लंबाई 4 से 5 किलोमीटर होती है।